ଲେବରୁଆନ୍ ମାଝି ଟପନ୍ ସ୍ୱାଦ କରୁଛି ସେବୁଠାରେ ପଡ଼ିବା ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍ ଆଣ୍ଡ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ୍ ଫୋର୍ସ ମୋସନ୍ ଓକେ ବିଏସ୍ସି ମେକାନିକ୍ସ ଫାର୍ଷ୍ଟ ସେମିଷ୍ଟର୍ର ଆଉ ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଚାପ୍ଟର ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍ ଆଣ୍ଡ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ୍ ଫୋର୍ସ ମୋସନ୍ ଚାପ୍ଟର୍ ଫାଇଭ୍ ଆଣ୍ଡ ଚାପ୍ଟର୍ ୱାନ୍ ଚାପ୍ଟର୍ ଟୁ ଅଲରେଡ଼ି କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ସାରିଛି ଚାପ୍ଟର୍ ୱାନ୍ ଥିଲା ରୋଟେସନାଲ୍ ଡାଇନାମିକ୍ସ ଆଣ୍ଡ ଚାପ୍ଟର୍ ଟୁ ହେଉଛି ନନ୍ ଇନର୍ସିଆଲ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ ଓକେ ତ ଦୁଇଟା କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହୋଇସାରିଛି ଯଦି ତୁମେ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ଦେନ୍ ପ୍ଲେ ଲିଷ୍ଟ ଯାଇକି ଦେଖିପାରିବ ଆଣ୍ଡ ଚାପ୍ଟର୍ ଥ୍ରୀ ଇଲାଷ୍ଟିସିଟିର ଆଉ କେତେଟା ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଲଙ୍ଗ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଅପଲୋଡ଼୍ କରିଦେଇଛି ଯାଇକି ଦେଖିପାରିବ ପ୍ଲେ ଲିଷ୍ଟରେ ଆଉ ଯଦି କହିବ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ରେ ଦେନ୍ ତା'ର ଲିଙ୍କ୍ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ଦେଇଦେବି ଓକେ ତ ଏଠି ପଡ଼ିବା କ'ଣ ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍ ଆଣ୍ଡ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ୍ ଫୋର୍ସ ମୋସନ୍ ଚାପ୍ଟର୍ ଫାଇଭ୍ ଏଇଟା ମୋତେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଚାପ୍ଟର୍ ଓକେ ଏଇଟା ହେଉଛି ସବୁଠୁ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଚାପ୍ଟର୍ ସୋ ଏଇଠାରେ ଆମେ ପଢ଼ିବା ନ୍ୟୁଟନ୍ସ ଲ ଅଫ୍ ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍ ଅର୍ ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ୍ ଫୋର୍ସ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା ଆଉ ଗୋଟେ ଜାଣିବା ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ୍ ଫିଲ୍ଡ ଓକେ ସୋ ଭିଡ଼ିଓ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ହେବ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଶେଷ ଯାଏ ଦେଖିବ ସୋ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖ ନ୍ୟୁଟନ୍ସ ଲ ଅଫ୍ ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍ ନ୍ୟୁଟନ୍ସ ଲ ଅଫ୍ ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍ କ୍ଲାସ୍ ଟୁଏଲ୍ଥରେ ପଢ଼ିଥିବ ତୁମେ କୁଲମ୍ସ ଲ ଓକେ କୁଲମ୍ସ ଲ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଷ୍ଟାଟିକ୍ସରେ ପଢ଼ିଥିବ କୁଲମ୍ସ ଲ ଆଣ୍ଡ ନ୍ୟୁଟନ୍ସ ଲ ଅଫ୍ ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍ ସେମ୍ ଓକେ ସେମ୍ ରହିଛି ବାକି ଟିକେ ଡିଫରେନ୍ସ ରହିଲା ଯେ କୁଲମ୍ସ ଫୋର୍ସ ହେଉଛି ଆଟ୍ରାକ୍ଟିଭ୍ ଆଣ୍ଡ ରିପଲ୍ସିଭ୍ ଓକେ କୁଲମ୍ସ ଫୋର୍ସ ହେଉଛି ଆଟ୍ରାକ୍ଟିଭ୍ ଆଣ୍ଡ ରିପଲ୍ସିଭ୍ ବଟ୍ ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ୍ ଫୋର୍ସ ରହୁଛି ଓନ୍ଲି ଆଟ୍ରାକ୍ଟିଭ୍ ଓକେ ଆଣ୍ଡ କୁଲମ୍ସ ଫୋର୍ସରେ ଆମେ ଦୁଇଟା ପଏଣ୍ଟ ଚାର୍ଜକୁ ନେଇକି ଷ୍ଟଡି କରୁ ଓକେ ଆଉ ଏଠି ଆମେ ଦୁଇଟା ପଏଣ୍ଟ ମାସ୍କୁ ନେଇକି ପଢ଼ିବା ଓକେ ତ ଏତିକି ହିଁ ଡିଫରେନ୍ସ ଆଉ ବାକି ସବୁ ସେମ୍ ନ୍ୟୁଟନ୍ସ ଲ ଅଫ୍ ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍ ଆଣ୍ଡ କୁଲମ୍ସ ଲ ଅଫ୍ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋଷ୍ଟାଟିକ୍ସ ଓକେ ସେଠି ଆଟ୍ରାକ୍ଟିଭ୍ ଆଣ୍ଡ ରିପଲ୍ସିଭ୍ ଫୋର୍ସ ହେଉଛି ଏଠି ଓନ୍ଲି ଆଟ୍ରାକ୍ଟିଭ୍ ହେବ ଆଉ ସେଠି ପଏଣ୍ଟ ଚାର୍ଜକୁ ନେଇକି ଷ୍ଟଡି କରୁଥିଲେ ଏଠି ଆମେ ପଏଣ୍ଟ ମାସ୍କୁ ନେଇକି ଆମେ ଏଠି ପଢ଼ିବା ଓକେ ଯଦି ସେଇଟା ଭଲସେ ବୁଝିଛ କ୍ଲାସ୍ ଟୁଏଲ୍ଥରେ ଦେନ୍ ଏଇଟା କିଛି ବି ଅସୁବିଧା ହେବନି ବୁଝିବାରେ ଓକେ ତ ଦେଖ ନ୍ୟୁଟନ୍ସ ଲ ଅଫ୍ ଗ୍ରାଭିଟେସନ୍ ତା'ର ଫାର୍ଷ୍ଟ ତା'ର ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଦେଖିବା ଇଟ୍ ଷ୍ଟେଟ୍ସ ଦ୍ୟାଟ୍ ଏଭ୍ରି ପାର୍ଟିକଲ୍ ଅଫ୍ ମ୍ୟାଟର୍ ଆଟ୍ରାକ୍ଟ ଏଭ୍ରି ଅଦର୍ ପାର୍ଟିକଲ୍ ୱିଥ୍ ଏ ଫୋର୍ସ ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ଦ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଅଫ୍ ଦି ମାସେସ୍ ଆଣ୍ଡ ଇନ୍ଭର୍ସଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ଦ ସ୍କୋୟାର୍ ଅଫ୍ ଦ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ବିଟ୍ୱିନ୍ ଦେମ୍ ଓକେ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ ଇଟ୍ ସେଟ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଏଭ୍ରି ପାର୍ଟିକଲ୍ ଅଫ୍ ମ୍ୟାଟର୍ ଆଟ୍ରାକ୍ଟ ଏଭ୍ରି ଅଦର୍ ପାର୍ଟିକଲ୍ ୱିଥ୍ ଏ ଫୋର୍ସ ହୁଇଚ୍ ଇଜ୍ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ଦ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଅଫ୍ ଦି ମାସେସ୍ ଆଣ୍ଡ ଇନ୍ଭର୍ସଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ଦ ସ୍କୋୟାର୍ ଅଫ୍ ଦ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ବିଟ୍ୱିନ୍ ଦେମ୍ ସୋ ମନେକର ଦୁଇଟା ପାର୍ଟିକଲ୍ ନେଲି ଯିଏ ଜଣଙ୍କର ମାସ୍ ହେଲା ଏମ୍ ୱାନ୍ ଆଣ୍ଡ ଏମ୍ ଟୁ ଓକେ ଏଇ ପାର୍ଟିକଲ୍ର ମାସ୍ ହେଲା ଏମ୍ ୱାନ୍ ଆଣ୍ଡ ଏଇ ପାର୍ଟିକଲ୍ର ମାସ୍ ହେଲା ଏମ୍ ଟୁ ଆଣ୍ଡ ସେମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ମନେକର ହେଲା ଆର୍ ଓକେ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ କହିଲେ ସେମାନଙ୍କ ସେଣ୍ଟର ଭିତରେ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଓକେ ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ସେଣ୍ଟର ଓକେ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ କହିଲେ ଏଇଠୁ ତୁମେ ନେବନି ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ସେଣ୍ଟର ଭିତରେ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ନେବ ଓକେ ସୋ ଦୁଇଟା ପାର୍ଟିକଲ୍ ଏମ୍ ୱାନ୍ ଆଣ୍ଡ ଏମ୍ ଟୁ ନେଲୁ ଓକେ ଏହାର ମାସ ହେଲା ଏମ୍ ୱାନ୍ ଏହାର ମାସ ହେଲା ଏମ୍ ଟୁ ସେମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ହେଲା ଏମ୍ ଓକେ ତେବେ ଏମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଯେଉଁ ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ୍ ଫୋର୍ସ ରହିବ ଓକେ ଯେଉଁ ଆଟ୍ରାକ୍ଟିଭ୍ ଫୋର୍ସ ରହିବ ଏମ୍ ୱାନ୍ଟା ଏହାକୁ ଆଟ୍ରାକ୍ଟ କରିବ ଓକେ ଆଉ ଏମ୍ ଟୁଟା ଏହାକୁ ଇଆଡ଼େ ଆଟ୍ରାକ୍ଟ କରିବ ଓକେ ତେବେ ସେ ଫୋର୍ସ କ'ଣ ହେବ ଫୋର୍ସ ଇଜ୍ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ଦ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଅଫ୍ ଦିର୍ ମାସେସ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଏମ୍ ୱାନ୍ ଇନ୍ ଟୁ ଏମ୍ ଟୁ ସହିତ କ'ଣ ସେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ହେବ ଓକେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ଦ ପ୍ରଡକ୍ଟ ଅଫ୍ ଦିର୍ ମାସେସ୍ ବୋଲି କୁହାହେଇଛି ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟରେ ମିନ୍ସ ଏମ୍ ୱାନ୍ ଆଣ୍ଡ ଏମ୍ ଟୁର ପ୍ରଡକ୍ଟ ସହିତ ସେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ହେବ ଆଣ୍ଡ ଇନ୍ଭର୍ସଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ଦ ସ୍କୋୟାର୍ ଅଫ୍ ଦ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ବିଟ୍ୱିନ୍ ଦେମ୍ ଓକେ ତ ଏମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ କିଏ ଆର୍ ଅଛି ତ ଆର୍ ସ୍କୋୟାର୍ ସହିତ ସେ କ'ଣ ଇନ୍ଭର୍ସଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ହେବ ଓକେ ତେବେ ଏଇଟା ହେଲା ଇକ୍ୱେସନ୍ ୱାନ୍ ଆଣ୍ଡ ଏଇଟା ହେଲା ଇକ୍ୱେସନ୍ ଟୁ ଏଫ୍ ଇଜ୍ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ୱାନ୍ ବାଇ ଆର୍ ସ୍କୋୟାର୍ ବୋଲି କହିପାରିବ ଅର୍ ଏଫ୍ ଇଜ୍ ଇନ୍ଭର୍ସଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ଆର୍ ସ୍କୋୟାର୍ ବୋଲି କହିପାରିବ ଓକେ ସେମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ହେଲା ଆର୍ ତେବେ ସେଇ ଡିଷ୍ଟାନ୍ସର ସ୍କୋୟାର୍ ସହିତ କ'ଣ ସେଇ ଇନ୍ଭର୍ସଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ହେବ ସୋ ହେଲା ଏଫ୍ ଇଜ୍ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ୱାନ୍ ବାଇ ଆର୍ ସ୍କୋୟାର୍ ଅର୍ ଏଫ୍ ଇଜ୍ ଇନ୍ଭର୍ସଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ସିମ୍ପଲ୍ ଆର୍ ସ୍କୋୟାର୍ ବୋଲି ମଧ୍ୟ କହିପାରିବ ତେବେ ଇକ୍ୱେସନ୍ ୱାନ୍ ଆଣ୍ଡ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଟୁକୁ ଯଦି ଆମେ କମ୍ବାଇନ୍ କରି ଲେଖିବା ଦେନ୍ କ'ଣ ହେବ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଏଫ୍ ଇଜ୍ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ୍ ଟୁ ଏମ୍ ୱାନ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଏମ୍ ଟୁ ଡିଭାଇଡ୍ ବାଇ ଆର୍ ସ୍କୋୟାର୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ ୱାନ୍ ଆଣ୍ଡ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଟୁକୁ କମ୍ବାଇନ୍ କରି ଲେଖିଲେ ଓକେ ନା ଏଥିରୁ କ'ଣ କରିବା ଯଦି ଆମେ ପ୍ରପୋର୍ସନାଲିଟି ଉଠାଇଦେବା ଓକେ ପ୍ରପୋର୍ସନାଲିକୁ ଯଦି ଉଠାଇଦେଲେ କ'ଣ ହେବ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ହେଲେ ଗୋଟେ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଗୋଟେ ଏଠି ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ ହେବ ସେ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟକୁ ଏଠି ଜି ବୋଲି ନିଆଯାଏ ଓକେ ଜି ଇଣ୍ଟୁ ଏମ୍ ୱାନ୍ ଏମ୍ ଟୁ ଡିଭାଇଡ୍ ବାଇ ଆର୍ ସ୍କୋୟାର୍ ଏଇଟା ହେଲା ମ୍ୟାଗ୍ନିଚ୍ୟୁଡ୍ ଓକେ ସେ ଆଟ୍ରାକ୍ଟିଭ୍ ଫୋର୍ସ ଯେଉଁ ରହୁଛି ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ୍ ଫୋର୍ସର ମ୍ୟାଗ୍ନିଚ୍ୟୁଡ୍ ହେଲା ଏଫ୍ ଇଜିକାଲ୍ ଟୁ ଜି ଏମ୍ ୱାନ୍ ଏମ୍ ଟୁ ଡିଭାଇଡ୍ ବାଇ ଆର୍ ସ୍କୋୟାର୍ ଆଉ ଏଠି ଯେଉଁ ଜି ନେଉଛେ ଜି ହେଉଛି କ'ଣ ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ୍ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଓକେ ୟୁନିଭର୍ସାଲ୍ ଗ୍ରାଭିଟେସନାଲ୍ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ମାନେ ଜିରୋ ଭ୍ୟାଲୁ ସବୁଠି ଓକେ ୟୁନିଭର୍ସର ଯେକୌଣସି ଜାଗାରେ ଜିରୋ ଭ୍ୟାଲୁ ସବୁଠି ସମାନ ଥାଏ ସେଥିପାଇଁ ୟାକୁ ୟୁନିଭର୍ସାଲ୍ କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ଆଉ ତା'ର ଭ୍ୟାଲୁ ହେଉଛି 6.67 ଇଣ୍ଟୁ 10^-11 ନ୍ୟୁଟନ୍ ମିଟର ସ୍କୋୟାର୍ ପର୍ କେ ଜି ସ୍କୋୟାର୍ ଓକେ ଆଣ୍ଡ ଯଦି ତା'ର ସିଜିଏସ୍ରେ ଲେଖିବ ସିଜିଏସ୍ ଲେଖିଲେ ହେବ 6.67 ଇଣ୍ଟୁ 10^-8 ନ୍ୟୁଟନ୍ଟା ହେଇଯିବ ଡାୟନ୍
एटा हिजो मीटर टा हिजो सेंटीमीटर स्क्वायर आ केजी टा हिजो कोन ग्राम स्क्वायर ओके तो एटा होचे तार वैल्यू यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जी ओके तबे इट जो फोर्स हला ग्रेविटेशनल फोर्स एफ तबे का ऊपर की एक्ट होचे ओके एम1 टा एम2 को ए फोर्स द्वारा कोन अट्रैक्ट करबो ओके ए फोर्स द्वारा से अट्रैक्ट करबो ठीक से बोली एम2 एम1 को मते सेम फोर्स द्वारा अट्रैक्ट करबो ओके माने ए माने दु जण परस्पर जति कोन अट्रैक्टिव हेबे ओके से मानकर फोर्स रो मैग्नीट्यूड दु जण को पे सेम ही रहइबो सेम फोर्स द्वारा दु जण अट्रैक्ट हेबे ओके तबे जहा जा मु लेखि छै ताको अथॉरिटी कुहाइ छै देखो so if m1 and m2 are the masses of two particles placed at a distance r from each other okay dita particle ni hala jar mass hala m1 aw gote hala m2 okay semanak bitre distance hala r okay then the magnitude of gravitational force okay ebe jo ame force ta bahar gale seta kono only tar magnitude ta okay force exerted by each particle on the other okay on the other mane m1 ta m1 m2 upare aw m2 ta m1 upare jo force ta exert karibo सेटा का हबो एम एफ टा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हबो एम1 एम2 सहित ओके अकॉर्डिंग टू द स्टेटमेंट ओके एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल हबो समान को भितरे जो डिस्टेंस अछि तार स्क्वायर ओके तार स्क्वायर सहित कोन से इनवर्सली प्रोपोर्शनल हबो सो एफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम1 एम2 एंड एफ इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर दैट इज एफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू 1 बाय आर स्क्वायर नाउ ए दिटा को कंबाइन कर लिख देले तो हे गेला कोन एफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एम1 एम2 डिवाइड बाय आर स्क्वायर आ जते बेले उठाय दबा से प्रोपोर्शनलिटी को देन गोटे कांस्टेंट इट मल्टीप्लाई हबो सेटा हला जी एम1 एम2 डिवाइड बाय आर स्क्वायर वेयर जी इज नोन एज यूनिवर्सल कांस्टेंट नोन एज ग्रेविटेशनल कांस्टेंट ओके जी को ग्रेविटेशनल कांस्टेंट बोली कहा जाए आ एटा होची यूनिवर्सल यूनिवर्सल माने यूनिवर्स रो जे कोनसी जगह रे तार वैल्यू सेम ही थाए ओके तार वैल्यू चेंज चेंज हबो नाही ओके से जोडी कांस्टेंट सो तार डायग्राम रे इटी लिखाय छी ओके जेतबे नोट्स लिखिबो देन याको गोटे मजरी लिखिबो ओके आ स्टेप वाइज लिखिबो आ यार पीडीएफ मु अपलोड कर देबे टेलीग्राम चैनल रे ओके जाई के तमे डाउनलोड करि परबो ओके डिस्क्रिप्शन रे लिंक अछि टेलीग्राम चैनल रो जाई के ज्वाइन कर लियो ओके तो देखो ए एक्सप्रेशन रे माने एफ इज इक्वल टू जी एम1 एम2 डिवाइड बाय आर स्क्वायर एटा होची मैग्नीट्यूड ओके ग्रेविटेशनल फोर्स रो एटा होची मैग्नीट्यूड जदि एम1 एम2 जदि 1 हे जिवो आर जदि 1 हे जिवो देन कोन होबो ओके एम1 एम2 1 हे गेला F is equal to hobo G into 1 divided by 1 square that is only G okay to ethi bahari padla je F is equal to G okay F is equal to G jete bale M1 ro value 1 hochi M2 ro value modhe 1 hochi and R ro value modhe 1 hochi mane seman kar mass hela 1 unit lekhai okay unit mane jaha bhi unit hi pare kg gram jaha bhi hi pare एंड समान के भीतर डिस्टेंस मध्य 1 यूनिट हे पारे से मीटर हे पारे 1 मीटर 1 सेंटीमीटर जहा भी ओके जदी 1 यूनिट हे थिबो देन एफ इज इक्वल टू जी हे जिवो ओके माने ग्रेविटेशनल फोर्स इज इक्वल टू ग्रेविटेशनल कांस्टेंट हे जाउची तबे जो ए एक्सप्रेशन बाहरला ए एक्सप्रेशन को नै की हमें जी को डिफाइन करि परबा ओके जी माने कोन ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जो जी अछि से कोन ताको हमें डिफाइन करि परबा ए एक्सप्रेशन को नै की ओके तो एठी हम कहि दबा जे ग्रेविटेशनल कांस्टेंट होची ग्रेविटेशनल फोर्स ओके इट ग्रेविटेशनल फोर्स एंड ग्रेविटेशनल कांस्टेंट इक्वल हे जाउची तो हम कहि दबा जे ग्रेविटेशनल कांस्टेंट होची ग्रेविटेशनल फोर्स जते बेले ग्रेविटेशनल फोर्स बिटवीन टू पार्टिकल्स ओके जे मानकर मास होची 1 ओके से मानकर यूनिट मास होची एंड से मानन को भीतर डिस्टेंस हला 1 यूनिट ओके तो एठी हम कहबा कोन मास हला 1 यूनिट लेखाय दिटा पार्टिकल रो मास हला 1 यूनिट लिखाए ओके और समान के भीतर डिस्टेंस हला 1 यूनिट देन समान के भीतर जो ग्रेविटेशनल फोर्स अछि ताको ही कहा जाए ग्रेविटेशनल कांस्टेंट बोल के बुझि नवा ओके सो देखो m1 m2 वैल्यू 1 पुट करले r वैल्यू 1 पुट करले हम पाइबा g इज इक्वल टू f डायरेक्ट लिखाए जे ठीक तापर सो याको निके हम डिफाइन करबा देखो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट g इज न्यूमेरिकली इक्वल टू द फोर्स ओके न्यूमेरिकली इक्वल टू द फोर्स बोल को आइछ g इज डायरेक्ट is equal to F which with which two particles each of unit mass placed at unit distance attract each other okay mane g hochi sei force okay jaha dwara dita particles okay dita particles attract karuchanti each other ku okay aw semanakar mass hochi unit mass unit mane kono 1 okay unit mass and semanakar bhitara distance hela unit okay placed at unit distance attract each other sei force hochi
gravitational constant ए भली हमें define करी परिवा ओके नाउ ए जीरो यूनिट हला यूनिट तो लिखा है नहीं ठीक न्यूटन मीटर स्क्वायर केजे स्क्वायर हम तरह यूनिट यूनिट आउ तरह एसआई वैल्यू हला 6.67 इनटू 10 टू द माइनस 11 ओके इटा हला तरह वैल्यू 6.67 इनटू 10 टू द माइनस 11 ओके इटा हो तरह कौन है एसआई सिस्टम रे न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजे स्क्वायर आउ सीजीएस रे देखले हबो 6.67 इनटू 10 टू द माइनस 8 न्यूटन टा हिजबो डायन मीटर टा हिजबो सेंटीमीटर आउ केजे टा हिजबो ग्राम ओके आउ तरह डायमेंशनल फार्मूला कौन हबो डायमेंशनल फार्मूला ऑफ जी इज m minus 1 l3 t minus 2 ओके इटे तुम निजे मध्ये बाहर करि परबो m minus 1 l3 t minus 2 को भली होउची देखो f is equal to a एक्सप्रेशन रे देखो जीरो वैल्यू कोन होबो g is equal to होबो f r square डिवाइड बाय m1 into m2 ओके यार ते एडे से मल्टीप्लाई हेगला m1 m2 आसके डिवाइड हेगले ओके काहे ना से मल्टीप्लाई कितले आसके डिवाइड हेबे ये डिवाइड होय किछे से गेले मल्टीप्लाई हे जबो नाउ f रो देखो f रो डायमेंशनल फार्मूला होउची m l1 t minus 1 t minus 2 ओके फोर्स रो एंड वर्क डन रो ओके दीटा रो डायमेंशन फार्मूला जानी थौ सबुट इंपोर्टेंट फोर्स एंड वर्क डन रो ओके तो फोर्स रो हला m l t minus 2 ओके इठी किछ नै बोल 1 अछि m1 l1 t minus 1 सॉरी t minus 2 तापर इठी r r माने कोन r माने होछ डिस्टेंस ओके r माने होछ डिस्टेंस डिस्टेंस माने लेंथ लेंथ माने l ओके तो r 2 अछि ओके आर स्क्वायर अछि माने एल रो स्क्वायर होबो लेंथ रो स्क्वायर ओके इठी तो ब्रैकेट इडा होछि एल रो स्क्वायर ओके नाउ डिवाइड बाय इठी m1 m2 m1 कोन मास सो गोटे मास आ m2 भी तो मास का तो तार पई भी m लिखिबा ओके नाउ ई m m गोट कैंसिल हे जइबो रहला कोन ई m टा ऊपर गले होबो -1 ओके m रो पावर -1 हे जइबो डिनोमिनेटर अछि तो ऊपर गले कोन -1 हे जइबो न्यूमरेटर गले तबर l आउ l2 ओके इठी एयर पावर अछि 1 एयर पावर अछि 2 तो मल्टीप्लाई हेले पावर पावर ऐड हे जइबो तो हला l 2 प्लस 1 इज 3 तबर t माइनस 2 से जणे अछि त ताको सिंपल लिखि देबा ओके तो कोन हला m माइनस 1 l3 t माइनस 2 जोटा कि टाइर लिखाइ छै m माइनस 1 l3 t माइनस 2 इट इज देयर डायमेंशनल फार्मूला ओके आउ लिखाइ छै g इज इक्वल टू यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट बिकॉज द वैल्यू ऑफ g इज फाउंड टू बी सेम anywhere in the universe okay in the universe universe ra je kunsi jaga re zero value same thauchi okay je kunsi jaga bahar kale zero value same thauchi seti pai taku universal constant boli kuha jae okay universal gravitational constant boli kuha jauchi g ko okay so eta hoche important point au a value ta mon rakhitho 6.67 10 to the minus 11 in si system re au 6.67 into 10 to the minus 8 cgs system re okay numerical kalabe kaam re asibo okay तापर देखिबा ग्रेविटेशनल फोर्स को नेकी केतरा प्रॉपर्टीज अब तारा कैरेक्टरिस्टिक्स केतरा देखिबा ओके सो देखो द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ग्रेविटेशनल फोर्स बिटवीन टू पार्टिकल्स आर फर्स्ट पॉइंट सेकंड पॉइंट थर्ड पॉइंट फोर्थ पॉइंट फिफ्थ पॉइंट पांचरा पॉइंट दिया है छे ओके पांचरा कैरेक्टरिस्टिक्स एट दिया है छे आ ताको पैराग्राफ रे लिखा है छे जतबे तुम नोट्स बनाइबो ओके नोट्स बनाले कोन करबो स्टेप वाइज लिखिबो ओके तार तळे तळे कर लिखिबो पॉइंट वाइज एबडी पैराग्राफ रे लिखिबो नाही ओके तब कैरेक्टरिस्टिक्स कोन कोन रहै छै ग्रेविटेशनल फोर्स रो इट इज ऑलवेज अट्रैक्टिव ओके एटा तुम फर्स्ट कहथले ग्रेविटेशनल फोर्स होछै सबले अट्रैक्टिव ओके ओनली अट्रैक्टिंग करे तो फर्स्ट पॉइंट हला इट इज ऑलवेज अट्रैक्टिव एंड सेकंड पॉइंट होछि दिस इज ए सेंट्रल फोर्स ओके इट इज ए सेंट्रल फोर्स व्हिच एक्ट्स अलोंग द लाइन जॉइनिंग द टू पार्टिकल्स तो एठे देखो जो पार्टिकल्स डेटा में नहीं थिले m1 एंड m2 समानकर सेंटर को जो लाइन टा जॉइन करूछे ओके जो लाइन टा सेंटर को जॉइन करूछे ई फोर्स रो डायरेक्शन ओके फोर्स सेम लाइन रे ही एक्ट होबो ओके जो लाइन दीटा सेंटर को जॉइन करूछे सेम लाइन रे ही ई दीटा फोर्स एक्ट होबो ये फोर्स टा इयाड बुले बुले कर जिगिर एक्ट होबो नै ओके सेम लाइन रे स्ट्रेट लाइन रे ही फोर्स टा एक्ट होए आ सेति पई याकु सेंट्रल फोर्स बोली कहा जाए ओके काहे ना से दीटा जो सेंटर को दि जणकर सेंटर को जो लाइन टा जॉइन करूछि सेही लाइन रे ही फोर्स टा एक्ट होबो ओके ई लाइन रे ही सबले फोर्स टा एक्ट होबो सेति पई याकु सेंट्रल फोर्स बोली कहा जाए तापर थर्ड पॉइंट हला दे फॉर्म एक्शन रिएक्शन पेयर ओके एक्शन रिएक्शन पेयर एक्शन रिएक्शन कोन पई कहा हला देखो गोटे पार्टिकल जदी इठी अछि आ गोटे पार्टिकल जदी इठी अछि देन ई पार्टिकल टा या को कोन अट्रैक्ट करूछि ई पार्टिकल द्वारा ई फोर्स टा एक्ट हला आ ई पार्टिकल द्वारा ई फोर्स टा एक्ट हला ओके एट अ टाइम ओके जदी या को ई अट्रैक्ट करूछि
ओके एम ओन टा जदि एम टू को अट्रैक्ट करुछि देन एम टू मध्य एम ओन को अट्रैक्ट करिवो ओके एट अ टाइम जदि ये याकू अट्रैक्ट कला माने ये भी याकू अट्रैक्ट करिवो आ सेंती होबो नै जे ओनली ये ही अट्रैक्ट करिवो या ये खाली बसथिवो सेंती नै ओके एट अ टाइम जदि ये याकू अट्रैक्ट कला माने ये भी याकू अट्रैक्ट करिवो आ सेति पय कोन होछि एमानक भितरे एक्शन रिएक्शन होछि ओके माने ये जदि या ऊपर एक्शन नला माने ये भी ता ऊपर कोन रिएक्शन करूछि सेति पय कहा जाय ए फोर्स को एक्शन रिएक्शन पेयर ओके एक्शन रिएक्शन पेयर कोन पय कहा हला ना जदि ये ऊपर से एक्शन नला देन ये भी ता ऊपर कोन रिएक्शन करूछि ओके आ एबे केबे भी सेंती होबो नै जे एटा गुटी पार्टिकल हला m1 आ एटा होछि m2 ओके ओनली ए पार्टिकल ता अट्रैक्ट कला ओके ये ही अट्रैक्ट करूछि आ ये खाली बसछि एंती होबो नै ओके जदि करबे अट्रैक्शन जदि फोर्स रहइबो ग्रेविटेशनल फोर्स जदि रहइबो देन बोथ साइड रहइबो ओके ये भी ये अट्रैक्ट करइबो ओके m2 m1 को अट्रैक्ट करइबो आ m1 मथे m2 को अट्रैक्ट करइबो सो एटा हला एक्शन रिएक्शन पेयर आ सेमानकर फोर्स रो डायरेक्शन अपोजिट ओके सेटा हम नेक्स्ट देखिबा सेमानकर फोर्स रो डायरेक्शन अपोजिट m1 रो फोर्स होछि एटा आ m2 रो फोर्स होछि एटा सेमाने दुइ जण कोन अट्रैक्ट करुछन्ति सो एटा थला थर्ड पॉइंट ता तापर फोर्थ पॉइंट देखो इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द प्रेजेंस ऑफ अदर पार्टिकल्स इन द मीडियम ओके इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द प्रेजेंस ऑफ अदर पार्टिकल्स जदि मीडियम ता मनकर एबले अछि दुटा पार्टिकल m1 आ m2 भितरे हम फोर्स ता देखु छे ओके ग्रेविटेशनल फोर्स तबे इट जदि अन्य पार्टिकल माने भी प्रेजेंट अछंती देन ई फोर्स ऊपर किछि फरक पड़िबो नै ओके सिस्टम रे अन्य पार्टिकल माने जदि प्रेजेंट अछंती देन ई फोर्स ऊपर किछि भी कोनो इफेक्ट पड़िबो नै किछि भी प्रभाव पड़िबार नै ओके जो फोर्स रहिबा कथा सेम टू सेम ही रहिबो माने कोन हला जे सेही फोर्स ता ए मानक ऊपर डिपेंड करूनी माने कोन इंडिपेंडेंट ओके प्रेजेंस ऑफ अदर पार्टिकल्स ऊपर कोन से ए होची इंडिपेंडेंट माने ए मानक ऊपर से डिपेंड करू नै से मीडियम रे जेतकी पार्टिकल्स थांतो दी जणक पार्टिकल्स दीटा पार्टिकल्स भीतर ग्रेविटेशनल फोर्स ए मानक ऊपर डिपेंड करिवो नै ओके किंतु कूलम्स फोर्स ता डिपेंड करे कूलम्स फोर्स ता डिपेंड करे काहे ना से चार्ज थाए ओके सेटा से चार्ज थाए एटा जदि प्लस चार्ज हला एटा जदि माइनस चार्ज हला देन अट्रैक्टिव फोर्स हबो ओके आ ई चार्ज माने की प्रकार चार्ज प्लस की माइनस ओके सो सेमान ऊपर से डिपेंड करे कूलम्स लॉ रे ओके किंतु एठी ओनली मास को नै जेहेतु स्टडी करू छे सो एथि कोनसी अन्य पार्टिकल्स ऊपर डिपेंड करिवो नै ओके ग्रेविटेशनल फोर्स ता अन्य पार्टिकल्स ऊपर डिपेंड करिवो नै तो एटा हला फोर्थ पॉइंट ता तापर देखो इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ द मीडियम इन व्हिच टू बॉडीज आर सिचुएटेड आ से मीडियम ऊपर मते डिपेंड करिवो नै ओके एमान भीतर जो फोर्स रही छि एफ ई फोर्स ता रहला एफ ओके ई फोर्स ता ई मीडियम ऊपर मते डिपेंड करिवो नै से मीडियम को प्रकार से वाटर मीडियम एयर मीडियम जहां भी थौ ओके से फोर्स ता मीडियम ऊपर डिपेंड करिवो नै ओके तो पांचरा इंपोर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स रही छि याको तमे पॉइंट वाइज लिखिवो आ मन रखिवो ओके सो नाउ न्यूटन्स लॉ को आ गोटे लॉ बोली मते कहा जाय ओके इनवर्स स्क्वायर लॉ बोली मते कहा जाय सेटा नेक्स्ट देखिबा आ सेटा कोन पे कहा जाउ छै सेटा मते देखिबा ओके सो न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन इज आल्सो कॉल्ड एज इनवर्स स्क्वायर लॉ बिकॉज़ द मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स वेरीज एज द इनवर्स स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस ऑफ सेपरेशन ऑफ द पार्टिकल्स ओके तबे जो मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स जो फोर्स ता हमें बाहर करि छै फोर्स ता F is equal to G m1 m2 divided by r square. तबे समान होते जो distance अच्छे, distance रो square सहित अच्छे कौन अच्छे? Inversely proportional अच्छे. Okay, inversely proportional अच्छे. Inversely proportional माने कौन बोलचा? इटा जो दे body जीवो, F कमी जीवो. Okay, इटा बढ़ला माने E कमी जीवो. जो दे distance बढ़ी गला माने attraction कमी जीवो. Okay, so आ जो दे इटा कमी गला, distance कमी जायेसी माने F टा बढ़ी जीवो. Okay, माने गोटे increase हले, आ गोटे decrease हबो, गोटे decrease हले, आ गोटे increase हबो. तो सेति पे आंको आ जाय inversely proportional. तबे सेमानक भितरे जो डिस्टेंस आर अछि तार स्क्वायर सहित जेहेतु से कोन इनवर्सली प्रोपोर्शनल सेति पई ए लॉ को इनवर्स स्क्वायर लॉ बोली मते कहा जाय न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन को इनवर्स स्क्वायर लॉ बोली मते कहा जाय ओके एटा मन रखि थौ तापरे न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन दैट इज द इनवर्स स्क्वायर लॉ कैन बी पुट इन वेक्टर फॉर्म यूजिंग द वेक्टर r12 डायरेक्टेड फ्रॉम m1 टुवर्ड्स m2 ओके ताको हमें वेक्टर फॉर्म रे मते लिख परबा ओके वेक्टर फॉर्म रे मध्ये हम लिख परबा ए इनवर्स स्क्वायर लॉ को और ग्रेविटेशन को न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन और ताको सिंपल इनवर्स स्क्वायर लॉ कोइल मध्ये होबो ओके तो ताको हम वेक्टर फॉर्म रे केंदी लिख परबा देखो एठी होची एटा होची m1 पार्टिकल एटा होची m2 पार्टिकल
ओके एटा छ m1 आ एटा छ m2 पार्टिकल तबे m1 रो m2 जदि देखबा देन तार पई वेक्टर हबो r12 ओके डायरेक्शन देखबा जदि m1 टा m2 उपरे एक्ट हबो कोटे फोर्स देन तार पई डिस्टेंस लिखला बेले लिखबा तार डायरेक्शन r12 कैप ओके आ m2 रो m1 को जदि देखबा देन तार पई हबो f21 वेक्टर सॉरी r21 वेक्टर ओके डिस्टेंस देख देखबा डायरेक्शन तबे फोर्स टा को बेले एक्ट हबो m1 टा m2 को कोन अट्रैक्ट करछि ओके m1 टा m2 को याडे अट्रैक्ट करछि माने सेल टानु छि तो एटा हला m1 रो फोर्स ओके m1 रो फोर्स m2 उपरे हबो ओके इहा द्वारा एक्सर्ट हबो इहा उपरे सेही फोर्स हला f12 ओके आ एटा को बुक रे अलग-अलग थाए ओके मेनली अधिक जगह रे एबली थाए जेंति एटा जदि m1 m2 हिछि ओके m1 m2 जदि हला देन एयर फोर्स इहा उपरे हबो एई भली ताकु f21 भाबे निया जाय ओके याकु f21 आउ याकु निया जाय f12 ओके माने f21 माने कोन बुझछो f21 माने होचे फोर्स ऑन पार्टिकल m2 ओके पार्टिकल तर मास तो m2 ओके और पार्टिकल 2 बोली कहबा याकु 1 बोली कहबा तो f21 माने होचे फोर्स ऑन पार्टिकल 2 ड्यू टू पार्टिकल 1 ओके माने f2 माने होचे फोर्स ऑन टू कहा द्वारा एग्जर्ट होचे 1 द्वारा ओके तो जहां ऊपर होचे सेटा फर्स्ट रहबो आ जहां द्वारा होचे सेटा लास्ट रहबो 2 1 ओके ठीक से भली ये 2 पार्टिकल या ऊपर 1 पार्टिकल ऊपर कोन फोर्स एग्जर्ट करबो अट्रैक्टिव फोर्स तो तार डायरेक्शन रहबो ए भली से अट्रैक्ट करछ माने तार डायरेक्शन इडे तार टाणु छे ओके तो 1 ऊपर अप्लाई हला माने सेटा हला 1 आ कहा द्वारा हला 2 सेते पई f12 ई भली मेनली लेखा जाय किंतु ई बुक रे लेखा हेनी ओके एठी सिंपल निया हे छि ए r12 को तार फोर्स को मध्ये f12 बोल निया हे छि ओके आ एठी 21 m21 को तार फोर्स को मध्ये 21 रही लेखा हे छि ओके तमे जेमति बुझले हबो ओके बाकी कांसेप्ट टा क्लियर हेतो सो नाउ देखबा से फोर्स को तर वेक्टर रिप्रेजेंटेशन कोन हबो द फोर्स एक्सर्टेड बाय m1 ऑन m2 इज f12 देखो लेखा हे छि देखो m1 टा या ऊपर गोटे फोर्स अप्लाई कला ओके m1 एक्सर्ट कला का ऊपर ऑन m2 माने या ऊपर एक्सर्ट कला अट्रैक्ट कला अट्रैक्ट कला माने एटा होस तार फोर्स दैट इज f12 ओके f12 तर वैल्यू कोन हबो माइनस g m1 m2 डिवाइड बाय r स्क्वायर आउ कोन m1 रो m2 को अट्रैक्ट करूची ओके m1 टा m2 अट्रैक्ट करूची तो तार वेक्टर हबो r12 ओके तार डायरेक्शन शो करबो कि ई वेक्टर टा r12 कैप टा तो r12 कैप कैप माने कोन सेटा होची गो यूनिट वेक्टर मींस मैग्नीट्यूड 1 ओनली से डायरेक्शन को ही शो करबो ओके तबे ताको लेखले किछि फरक पडबार नै तो r12 हला यूनिट वेक्टर जे कि शो करूची जे तार द्वारा हम जानि पारु छै जे m1 एक्सर्ट करूची फोर्स m2 ऊपर ओके सेटा हम एहा द्वारा ही जानि परबा r12 द्वारा ओके r12 छै माने m1 द्वारा हला फोर्स का ऊपर m2 ऊपर यदि r21 हबो देन m2 द्वारा हबो फोर्स का ऊपर m1 ऊपर ओके तो एबली मन रखबो तो इट इज माइनस कोन पाई रहला ओके इट माइनस साइन कोन पाई रहला यदि आको हम मैथमेटिकली देखिबा देन कोन छै इठी r12 रे डायरेक्शन याद थिला बळको f12 रे डायरेक्शन याद रहै छै ओके देखि परथो डायग्राम इठी r12 रे डायरेक्शन याद रहै छै f12 रे डायरेक्शन याद है माने दे आर अपोजिटली डायरेक्टेड ओके तो अपोजिटली डायरेक्टेड मींस कोन हबो यदि हम गोटे एक्सप्रेशन रे लिखिबा देन जणे जणकर कोन नेगेटिव हबो ओके नेगेटिव साइन रे लिखबा अपोजिटली डायरेक्टेड मींस नेगेटिव साइन रे लिखबा तो इट f12 रो डायरेक्शन r12 रो अपोजिट अपोजिट मींस इट नेगेटिव साइन रहला जदी हम मैथमेटिकली देखिबा ओके मैथमेटिकली जदी देखिबा देन एटा ही बुझा पड़ो आ जदी तार कांसेप्ट को देखिबा देन कोन होछि f1 m1 डा याको अट्रैक्ट करछि ओके अट्रैक्ट करछि सो एयर वैल्यू जदी नेगेटिव हला देन कोन बुझबा एठी f जो m1 पार्टिकल डा m2 आडको अट्रैक्ट हे कि जाउछि ओके एटा ही तर कांसेप्ट सो लिखा है इसे नेक्स्ट वेयर नेगेटिव साइन इंडिकेट्स दैट पार्टिकल 1 इज अट्रैक्टेड टुवर्ड्स पार्टिकल 2 ओके इट f12 फोर्स जो नेगेटिव साइन है सीटी माइनस जी m1 m2 डिवाइड बाय r स्क्वायर r12 के इट नेगेटिव साइन शो करू छी जे m1 टा m2 आड़ को अट्रैक्ट हे कि जाउ छी ओके जे तर कांसेप्ट को देखबा आ जदी मैथमेटिकली देखिबो देन दे आर अपोजिटली डायरेक्टेड सो गोट नेगेटिव साइन रहिबो ओके नाउ तो एटा थिला फर्स्ट पार्टिकल देखिले m1 टा m2 ऊपर एक्सर्ट कला फोर्स नाउ m2 m1 ऊपर एक्सर्ट कला कोन आछ से टाइम देखिबा सिमिलरली द फोर्स एक्सर्टेड बाय m2 ऑन m1 इज गिवन बाय f21 ओके इफ m1 m2 टा m1 ऊपर एक्सर्ट करबे गोटे फोर्स आ से फोर्स होची f21
ओके आ जोटा मुझे लिखिक देखा थी मेनली या को ही बेसी यूज करती ओके एफ वन टू मान हूँ फोर्स ऑन एम वन ड्यू टू एम टू ओके एम टू मीन से पार्टिकल ओके बुझ आउ एफ टू वन मान हूँ फोर्स ऑन एम टू ड्यू टू पार्टिकल एम वन ओके तो ये मेनली निजाए कि तार ओल्टा निजाई ये एफ टू वन मान हूँ फोर्स ऑन एम वन ड्यू टू एफ एम टू ओके तो एफ टू वन हम माइनस जी एम वन एम टू डिवाइड बाय आर स्क्वायर आउ ये मत सेम इयर पर कौन है आर टू वन हूँ तार वेक्टर ओके आर टू वन एम टू रु एम वन को हूँ तो आर टू वन रहा आर टू वन ओके सो से डायरेक्शन अपोजिट इयर डायरेक्शन इडे इयर डायरेक्शन इडे रही है सो नेगेटिव साइन गोटे रहा ओके आहरी कहींपर जे एम टूटा एम वन आड़ को आट्राक्ट हो जाए बोलिए ओके जमी कही ओके तेज ये देख ये जो दुईटा वेक्टर रही है आर वन टू आर आर टू वन ये दुई जन डायरेक्शन अपोजिट बट से मैग्नीट्यूड इक्वल ओके से लेंथ इक्वल अच्छी आर वन टू जहाँ आर टू वन मैग्नीट्यूड भी सेम अच्छे बट से डायरेक्शन ही अपोजिट रही है तो जेहेतु मैग्नीट्यूड सेम अच्छे डायरेक्शन अपोजिट रही है देन ताको आम ये लिखिपर इक्वल बोलिक लिखिपर ओके आर वन टू केफ इज इक्वल टू आर टू वन केफ ओके बट दे आर अपोजिटली डायरेक्टेड से गोटे नेगेटिव साइन देदे ओके ना से मैग्नीट्यूड सेम होके से इक्वल देने ओनली डायरेक्शन पे ही गोटे नेगेटिव साइन दौचे ओके सो आगर जो आम लिखी थे एफ वन टू वेक्टर कौन माइनस जी एम वन एम टू डिवाइड बाय आर स्क्वायर इट थी आर वन टू केफ थी तो ताको आम लिखिपर एम वन एम टू डिवाइड बाय आर स्क्वायर ये आर वन टू जगार आर वन टू जगार ई वैल्यू को लिखले किसी असुविधा कि ना कहीं आर वन टू इज इक्वल टू माइनस आर टू वन ओके तेरे ई जगार ई वैल्यू को लिखले किसी असुविधा ना तो लिखिद माइनस आर टू वन ओके ना माइनस इंटू माइनस कौन हो प्लस हो तो प्लस जी एम वन एम टू डिवाइड बाय आर स्क्वायर आर टू वन ओके तो यहाँ कार वैल्यू बाहर करुचे एफ वन टू रैल्यू बाहर करुचे सो आउ मैं जाचे एफ टू वन रैल्यू के एफ टू वन रैल्यू हूँ माइनस जी एम वन एम टू बाय आर स्क्वायर आर टू वन ओके यहाँ हूँ तार वेक्टर जदि माइनस बोथ साइड रे मल्टीप्लाई करदे देन कौन हम यहाँ हम एफ टू वन माइनस एफ टू वन माइनस माइनस प्लस हो जी एम वन एम टू डिवाइड बाय आर स्क्वायर आर टू वन के ओके नाउ ई वैल्यू टी आठ देख ओके ये वैल्यू ही आ माने ए जगह रे आम ए वैल्यू लिखले किसी असुविधा नहीं ओके जी एम वन एम टू डिवाइड बाय आर स्क्वायर आर टू वन जगह रे या वैल्यू को लिखले किसी असुविधा ना तो एफ वन टू इज इक्वल टू लिखिदे माइनस एफ टू वन ओके तो है कौन एफ वन टू इडे रही आर एच एस बाहर माइनस एफ टू वन ओके माने दुईटा फोर्स मत इक्वल है बट से डायरेक्शन टा अपोजिट अच्छे नेगेटिव साइन से ही शो करे ओके वेक्टर नेगेटिव साइन कौन सो करे से अपोजिट डायरेक्टेड बट जेहेतु से इक्वल होती मैग्नीट्यूड टा इक्वल हे बट डायरेक्शन टा अपोजिट हे आई ही ग्राविटेशनल फोर्स को एक्शन रिएक्शन पेयर बोली मत कहुए ओके दुईटा फोर्स जो होने कौन गोटे एक्शन ना आ गए रिएक्शन करके तार अपोजिट डायरेक्शन एक्ट हो तो से ग्राविटेशनल फोर्स को एक्शन रिएक्शन पेयर बोली मत कहुए तो सीटा ये कराई देख बट आर वन टू इज इक्वल टू माइनस आर टू वन केफ से एफ वन टू जगार लिखे जी एम वन एम टू डिवाइड बाय आर स्क्वायर यहाँ है आर टू वन ओके आर टू वन देन इ वैल्यू जगार आम माइनस एफ टू वन लिखिपर जमी आम से लिखी ओके ये जो लिखी थे या जगार माइनस एफ टू वन लिखी ओके माइनस एफ टू वन लिखे ठीक से डायरेक्ट लिखाई है एफ वन टू इज इक्वल टू माइनस एफ टू वन सो यही एक्सप्रेशन में जना पड़ा एफ वन टू आउ एफ टू वन दुज फोर्स इक्वल बट से अपोजिटली डायरेक्टेड सो यहाँ हूँ कौन एक्शन रिएक्शन पेयर सो दिज ग्राविटेशनल फोर्स बिटवीन एम वन एम टू फॉर्म एक्शन रिएक्शन पेयर ओके तो ये एक्सप्रेशन रही जना पड़ा तापर देखा ग्राविटेशनल फील्ड ओके न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्राविटेशन बर्तमान कंप्लीट हो जाए यदि किसी भी डाउट रोचे देन कमेंट सेक्शन में लिख ओके तो नेक्स्ट देखा ग्राविटेशनल फील्ड इलेक्ट्रिक फील्ड भितर जानी इलेक्ट्रिक फील्ड जब जानस देन ग्राविटेशनल फील्ड इजी हम इलेक्ट्रिक फील्ड फॉर्मूला हूँ फोर्स पर यूनिट चार्ज ओके इलेक्ट्रिक फील्ड रे फोर्स पर यूनिट चार्ज ग्राविटेशनल फील्ड हूँ फोर्स पर यूनिट मास ओके ओनली चार्ज टाइम मास रे कौन रिप्लेस होती आम चार्ज को नहीं पड़ू थे ये मास को नहीं पड़ू
तो सेठी पढ़ते कौन फोर्स पर यूनिट चार्ज इज इलेक्ट्रिक फील्ड तो ग्राविटेशनल फील्ड हम फोर्स पर यूनिट मास ओके सो एटला मैथमेटिकल एक्सप्रेशन फोर्स पर यूनिट मास होचे मैथमेटिकल एक्सप्रेशन बट तार क्वांटिटेटिवली डेफिनेशन कौन सॉरी क्वालिटेटिवली डेफिनेशन कौन ताको हम कोबले डिफाइन करबा सो देखो द स्पेस सराउंडिंग ए पार्टिकल विद इन व्हिच इट्स ग्राविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैन बी एक्सपीरियंस्ड कॉल्ड इट्स ग्राविटेशनल फील्ड तो कौन कह है जे कोन से पार्टिकल नबा ओके जे कोन से पार्टिकल नली तार मास मनिकर हला m1 नले m नबा ओके तबे तार सराउंडिंग तार चारि अड़े जेतकी रीजन जाय ई पार्टिकल ता गोटे आ गोटे पार्टिकल को अट्रैक्ट करि परथो ओके आ गोटे पार्टिकल से अट्रैक्ट करथो माने कोन यार फोर्स टा ग्राविटेशनल फोर्स टा सेई पार्टिकल ऊपर एक्सपीरियंस होथबो ओके ई पार्टिकल रो ग्राविटेशनल फोर्स टा माने अट्रैक्शन फोर्स टा जत्ते दूर जाए पार्टिकल मान को ऊपर एक्ट होथबो एक्सपीरियंस होथबो सेई रीजन को ही कहा जाए ग्राविटेशनल फील्ड ओके जत्ते दूर जाए फॉर एग्जांपल एटी गोटे पार्टिकल नली आ पार्टिकल सा इहा द्वारा अट्रैक्ट हेला नाही माने कोन कूलम सॉरी ग्राविटेशनल फोर्स टा या ऊपर एक्सपीरियंस हेला नाही ओके तो यहाँ पर जेहेतु ग्राविटेशनल फोर्स एक्सपीरियंस हो नहीं माने कौन यार फील्डटा एतक दूर जाए ना ओके ये पार्टिकल रो कौन फील्डटा एठी ना ग्राविटेशनल फील्डटा एठी ना तो सिंपल बुझीथ ग्राविटेशनल फील्ड होची गोटे स्पेस गोटे रेजियन ओके जिते दूर जाए यार फोर्सटा एक्सपीरियंस होन्य पार्टिकल मान ओके अन्य पार्टिकल मान जिते दूर जाए जो रेजियन जाए यार फोर्सटा एक्सपीरियंस हो अट्रैक्शन फोर्सटा देन से रीजन कह जाए ग्राविटेशनल फील्ड ओके तार स्ट्रेंथ को भी बाहर कराए सीटा देखा स्ट्रेंथ मान हूँ से ग्राविटेशनल फील्ड पर यूनिट मास पार्टिकल यूनिट मास रे केते फोर्स एक्सपीरियंस होता हूँ कौन ग्राविटेशनल फील्ड तार मैथमेटिकल एक्सप्रेशन फोर्स पर यूनिट मास ओके फोर्स पर यूनिट मास फोर्स एंड इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड एंड ग्राविटेशनल फील्ड सिंबल सेम था ओके तो कन्फ्यूज हम नहीं ओके ग्राविटेशनल विषय पढ़ुचे तो ग्राविटेशनल फील्ड ओके तो ग्राविटेशनल फील्ड एंड फोर्स डायरेक्शन सब सामान ही था से फोर्स डायरेक्शन कौन ये पार्टिकलटा भितर अट्रैक्ट करुच्छे माने फोर्स डायरेक्शन है यहाँ माने इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन मत यहाँ ही रोक ओके फोर्स डायरेक्शन इड रोच तेज इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन मत इका रोक ओके तेज जो रीजन जाए यार ग्राविटेशनल फोर्स टा एक्सपीरियंस होतबो गोटे पार्टिकल उपरे सेही रीजन को कहा जाए ग्राविटेशनल फील्ड ओके नाउ द स्ट्रेंथ ऑफ द ग्राविटेशनल फील्ड एट ए पॉइंट नोन एज ग्राविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी ओके तबे से ग्राविटेशनल फील्ड जो जो रीजन जाए अछि आ तार स्ट्रेंथ कोन ओके तार स्ट्रेंथ केते अछि तार मेजर कोन अछि ताको कहा जाए कोन ग्राविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी बोली कहा जाए आ ताको को भली हम डिफाइन करबा फोर्स एक्सपीरियंस बाय यूनिट मास ओके फोर्स एक्सपीरियंस बाय यूनिट मास दैट इज फोर्स पर यूनिट मास उपरे केते फोर्स टा एक्सपीरियंस होचे सेही पार्टिकल द्वारा ताको ही कहा जाए कोन ग्राविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी ओके प्लेस्ड एट दैट पॉइंट हेंस ग्राविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी ई इज इक्वल टू हबो एफ बाय एम वेयर एफ इज फोर्स एक्टिंग ऑन यूनिट मास सो मनकर नेली गोटे पार्टिकल एफ एठी गोटे पार्टिकल अछि ओके यार मास मनकर हला स्मॉल एम ओके स्मॉल एम देन ई पॉइंट रे ग्राविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ केते अछि ओके ग्राविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ केते अछि तबे से कोन हो आ एटा डिक्रीज इंक्रीज हुए ओके ग्राविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ जितकी डिस्टेंस बढ़िबो फील्ड स्ट्रेंथ ता कमी जिवो ओके एटा जानिथो जितकी डिस्टेंस बढ़िबो फील्ड स्ट्रेंथ ता कमी जिवो स्ट्रेंथ धीरे धीरे कमी जिवो ओके इंटेंसिटी कमी जिवो सो ये पॉइंट रे यारो फील्ड स्ट्रेंथ केते हबो माने करो ये फोर्स से फोर्स एक्ट होची एफ देन हबो एफ बाय एम ओके या द्वारा ये पार्टिकल ऊपर फील्ड स्ट्रेंथ केते अछि और ई पॉइंट रे ई पार्टिकल रो फील्ड स्ट्रेंथ हला एफ बाय एम ओके आ जहाँ पॉइंट भी जे कोनसी पॉइंट तुम बाहर कर पारिबो ओके तो डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट रे इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ मते डिफरेंट डिफरेंट ही आसीबो मन रखि थौ जितके डिस्टेंस बढ़िबो इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ रा सेत कमी कमी जिवो ओके आ गोटे पॉइंट आसीबो जोटी फील्ड स्ट्रेंथ किछि रहिबो नै माने तार इलेक्ट्रिक फील्ड सेटे नाही जेंती ई पार्टिकल कथा देखिबा से अट्रैक्ट हो नै माने कोन से या ऊपर फोर्स एक्सपीरियंस कर परुनी ओके सो इयारो इलेक्ट्रिक फील्ड एठे नाही नाउ देखिबा तार एक्सप्रेशन ओके एटा थेला तार डेफिनेशन नाउ देखिबा तार एक्सप्रेशन कोभले एक्सप्रेशन बाहर करा जाय एक्सप्रेशन फॉर ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी ड्यू टू
ए पॉइंट मास गोटे पॉइंट मास नवा स्मॉल एम आउ से पॉइंट मास रे केते फील्ड स्ट्रेंथ होचे ओके गोटे पार्टिकल द्वारा तार फील्ड स्ट्रेंथ से पॉइंट रे केते होचे सेटा मेटी कैलकुलेशन करबा सो लेट अस कंसीडर ए पॉइंट मास कैपिटल एम एट पॉइंट ओ एंड विश टू फाइंड द ग्रेविटेशनल फील्ड एट पॉइंट पी एट अ डिस्टेंस आर फोर्स एक्टिंग ऑन यूनिट मास एम प्लेस्ड एट पॉइंट पी इज एफ इज इक्वल टू माइनस जी एम माइनस जी कैपिटल एम स्मॉल एम डिवाइड बाय आर स्क्वायर इनटू आर कैप एटा तो जानी छे सी एक्सप्रेशन रो आसी तरो वेक्टर साइन रे अछि बोल के जी माइनस गोट साइन रहै छे ओके तबे कोन करा हला फर्स्ट आमे कंसीडर करले गोटे पॉइंट मास ओके एटा हैज पॉइंट मास तर मास हला कैपिटल एम ओके एट पॉइंट ओ रे अछि ओके पॉइंट ओ रे गोटे पॉइंट मास आमे कंसीडर करले आ तर मास हला एम देन ई पार्टिकल रो ओके जार मास होजे कैपिटल एम इहारो फील स्ट्रेंथ ओके ग्रेविटेशनल फील स्ट्रेंथ एट पॉइंट पी केते होचे सेटा मेठी कैलकुलेशन करबा ओके इयारो फील स्ट्रेंथ एट पॉइंट पी केते होचे सेटा मेठी कैलकुलेशन करबा सो माने कर समान के भीतर डिस्टेंस हला आर ओके ओ एंड पी भीतर डिस्टेंस हला आर आ ए पॉइंट रे फील स्ट्रेंथ कैलकुलेशन करबा को हेले फर्स्ट हमको एठी गोटे छोटो मास गोटे एठी कोनो पुट करबा को पडबो ओके फोर्स एक्टिंग ऑन यूनिट मास एम प्लस एट पॉइंट गोटे यूनिट मास गोटे एठी पुट करबा ओके टेस्ट करबा पई ओनली टेस्ट करबा पई तार किछि रोल रहइबो नै एठी ओके पर से एलिमिनेट हे जइबो ओनली जानबा पई एठी कोन करबा गोटे स्मॉल एम और गोटे स्मॉल पार्टिकल जहार मास हला यूनिट मास ओके यूनिट मास मन कोन मास हला 1 तबे सेम मास एठी पुट करले तबे एमानक भितरे गोटे कोन रहइबो एठी ग्रेविटेशनल फोर्स रहइबो ओके दुइटा मास अछि दुइटा पार्टिकल अछि दुइटा मास अछि माने सेमानक भितरे ग्रेविटेशनल फोर्स रहिला तबे से ग्रेविटेशनल फोर्स रे एक्सप्रेशन से छि एफ इज इक्वल टू माइनस जी एम कैपिटल एम स्मॉल एम डिवाइड बाय आर स्क्वायर इनटू आर कैप काहे केना ईटा इया ऊपर एक्सपेरिमेंट करू छि ओके कैपिटल एम टा स्मॉल एम ऊपर केते फोर्स एक्सपेरिमेंट करला सेटा मेटी कैलकुलेशन करू छे सिते पई ई आर कैप रो डायरेक्शन सेट रही छि ओके नाउ बट आमे जानि छे तो फोर्स हमको बाहरी पडला ओके जे एई पार्टिकल द्वारा इया ऊपर फोर्स पडु छि एतकी ओके फोर्स अछि पर यूनिट मास या को यूनिट मास बोले तो अगर हमें कंसीडर करी छे देन ई फोर्स पर यूनिट मास को कोन कहा जाए इलेक्ट्रिक फील्ड माने एफ बाय एम ईटी गोटे एम जदि डिवाइड कर दबा देन सेटा हबो कोन इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ सॉरी कोन कहबे ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ ओके तबे इठी एफ रो वैल्यू बाहर छि हमको जी माइनस जी कैपिटल एम स्मॉल एम डिवाइड बाय आर स्क्वायर इनटू आर कैप ओके बट आम जानी छे इलेक्ट्रिक फील्ड इज इक्वल कोन एफ बाय एम माने एटा होची एफ तो दिया है छे से वैल्यू को लिख दो एठी माइनस जी कैपिटल एम स्मॉल एम डिवाइड बाय आर स्क्वायर इनटू आर कैप डिवाइड बाय एम इतळे जो एम अछि ताको आउथर लिख देली ओके एफ रो वैल्यू हला एटा ओके एफ रो वैल्यू हला एटा स्मॉल एम तो ई स्मॉल एम कैंसिल हे गला जडम कहथले से तार रोल रहइबो नै से एलिमिनेट हे जइबो सो रहिला के माइनस जी कैपिटल एम बाय आर स्क्वायर इनटू आर कैप ओके इनटू आर कैप तो एटा होची कोन इलेक्ट्रिक सॉरी मैग्नेटिक ग्रेविटेशनल फील्ड स्ट्रेंथ रो कोन एक्सप्रेशन ओके ग्रेविटेशनल फील्ड इलेक्ट्रिक फील्ड एंड ग्रेविटेशनल फील्ड रो सिंबल सेम थाउची तो कन्फ्यूजन बेसी होची ओके तो ई इज इक्वल टू हला माइनस जी एम डिवाइड बाय आर इनटू आर कैप ओके एटा होची तरो एक्सप्रेशन जोटा कि लिखा है देख इज इक्वल टू है एफ बाय एम एफ रो वैल्यू सेठी अच्छे आने की पुट कराला देन एम द्वारा डिवाइड कले एम एम कैंसल रही ओनली माइनस जी एम डिवाइड बाय आर स्क्वायर आर कैप अगेन ये जो अच्छे आर कैप यूनिट वेक्टर फॉर्मूला जानी थी तुम्हें ओके यूनिट वेक्टर फॉर्मूला कौन आर कैप को आम लिखिपर से वेक्टर डिवाइड बाय तार मैग्नीट्यूड ओके से वेक्टर मैग्नीट्यूड दैट इज आर वेक्टर डिवाइड बाय आर बोली आम लिखिपर ओके तबे आर कैप जगह रे ई वैल्यू को पुट कर दबा देन कोन होबे एटा माइनस जी कैपिटल एम डिवाइड बाय आर स्क्वायर इनटू आर कैप जगह रे ई वैल्यू को लिख दबा आर वेक्टर डिवाइड बाय मैग्नीट्यूड ऑफ आर सो एटा कोन हला माइनस जी एम डिवाइड बाय आर इनटू आर स्क्वायर हले आर क्यूब आ ओटरे आर वेक्टर टा रहै छी कैप थिला एबे ताको वेक्टर फॉर्म रे देख लेले एटा क्यूब हो जाउ छी ओके सो यूनिट वेक्टर बाहर पर जानथिबो ई फार्मूला से फार्मूला रे ई लिखा हला ओके आब किछि करा हेनी तो फाइनल एक्सप्रेशन आछ छी E is equal to minus g m divided by r cube into r vector. Okay, minus g m divided by r cube
इनटु आर वेक्टर तो आ कैप थिला तो ताको आर वेक्टर कर दै छे आ जदी तमे एठी मध्ये जो कैप मान लिखि छे हम एठी ओके एठी मध्ये लिखि छे आर 1 टू कैप एठी आर 2 1 कैप जदी याको तमे वेक्टर बनेबो तने तळटा माने कोन आर 1 कैप हेई परबो ओके आर 1 टू कैप हेई परबो ओके जते बळे याको वेक्टर बनेबो देन याको मध्ये कोन ई आर को सिंपल डिस्टेंस भाबे निया हे छे ठीक ओके याको सिंपल डिस्टेंस भाबे निया हे छे आ जदी याको वेक्टर फॉर्म रे पूरा लिखिबो देन याको मध्ये चेंज करयो पडबो ओके याको मध्ये चेंज करयो पडबो याको इठी मध्ये आर 1 टू लिखबो पडबो इठी आर 2 1 लिखबो पडबो आ जते बळे आर 1 टू को वेक्टर करबो देन एटा हबो आर 2 आर 1 टू रो क्यूब हबो आ एटा आर 2 1 रो वेक्टर लिखले ये हबो आर 2 1 रो क्यूब ओके किंतु इठी सिंपल डिस्टेंस भाबे निया हे छे आउ तर डायरेक्शन को शो करू छी ए यूनिट वेक्टर माने सेति पई एको आर 1 2 के आर 2 1 लिखा हे नाही ओके सो इट हला ग्रेविटेशनल फील्ड एंड ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी रो कोना एक्सप्रेशन तो एटा थिला कोन गोटे पॉइंट पई ओके एटा हला कोन गोटे पॉइंट पई जे इडा होची गोटे पॉइंट पी आउ गोटे पॉइंट मास रही छी एम ओके माने इहा द्वारा ई पॉइंट रे फील्ड स्ट्रेंथ केते रहइबो एतके रहइबो माइनस जी एम डिवाइड बाय आर स्क्वायर इनटू आर कैप रहइबो जदी 3 4 टा चार्ज रहइबे एठी सॉरी मास रहइबो एठी 3 4 टा जदी और नंबर ऑफ मास जदी रहइबे एठी देन ई पॉइंट रे टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ केते हबो ओके सेटा नेक्स्ट टाइम देखिबा गोटे पॉइंट रे माने करो एबळी अछि ई पॉइंट पी अछि एठी ओके पॉइंट पी अछि आ एठी मास m1 m2 m3 एबळी एम नंबर ऑफ इले कोन मास अछि एम एन जाय अछि ओके एम एन जाय तबे इयर पई रहला e1 ओके फर्स्ट मास पई रहला फर्स्ट पार्टिकल पई e1 इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ सेकंड पई रहला e2 ओके समस्त कर डायरेक्शन शेयर हि रहइबो काहे ना ए माने कोन अट्रैक्ट करबे ताको अट्रैक्ट करबे तो इलेक्ट्रिक कोन कहबे ग्रेविटेशनल फील्ड रो डायरेक्शन मते इयर के रहइबो ओके फोर्स एंड फील्ड रो डायरेक्शन सेम तबे इयर ला इयर पर ला e3 ठीक से भली mn पर रहइबो केते en रहइबो ओके तो टोटल केते हबो टोटल को हम इठी ऐड कर दबा ओके टोटल केते स्ट्रेंथ इठी एक्ट होचे टोटल एतकी नंबर ऑफ मास पई एतकी नंबर ऑफ पार्टिकल पई तो ताको ऐड कर दबा तो हबो e1 प्लस e2 प्लस e3 अप टू जीरो केते en जाय ओके en जाय देन याको समेशन फॉर्म रे लगे परबा EI बोल लिखि परबा ओके 1 2 3 अप टू n जाय अछि तो इठी I लिखि दबा आउ I इज इक्वल टू 1 टू n बोल लिखि दबा ओके 1 2 अप टू केते n जाय अछि तो EI वेयर I इज इक्वल टू 1 टू n बोल लिखि परबा तो एटा हला कोन एक्सप्रेशन I इज इक्वल टू I EI आ इट समेशन I इज इक्वल टू 1 टू n एटा हला टोटल फील्ड स्ट्रेंथ एट पॉइंट P ड्यू टू नंबर ऑफ पार्टिकल्स ओके सो सेले देखबा नेक्स्ट देखो इट लिखाय छे इफ देयर आर वेरियस पार्टिकल्स द वेरियस पार्टिकल थिबो मास m1 m2 m3 अप टू mn जाय ओके समानकर मास m1 m2 m3 अप टू mn समानकर मास थिबो देन नेट ग्रेविटेशनल फील्ड कोन हबो नेट ग्रेविटेशनल फील्ड एट एनी पॉइंट ड्यू टू दिस पार्टिकल्स इज इक्वल टू द वेक्टर सम ऑफ ग्रेविटेशनल फोर्सेस प्रोड्यूस्ड बाय इंडिविजुअल पार्टिकल्स एट दैट पॉइंट ओके समानकर ग्रेविटेशनल जो फील्ड बाहरिबो समानकर कोन वेक्टर सम करिबा ओके वेक्टर सम करिबा मैं एटी वेक्टर साइन देनी जोटा मैं सेटी देखैथिली ओके तो वेक्टर सम करिबा तो ई इज इक्वल टू हबो टोटल ई1 प्लस ई2 प्लस ई3 अप टू ईएन और ताको लेखि परबा समेशन फॉर्म रे ई इज इक्वल टू समेशन ईआई वेयर आई इज इक्वल टू 1 टू एन बोल के लेखि परबा ओके आ ए को कोन कहि जाय सुपर पोजिशन बोली कहा जाए प्रिंसिपल ऑफ सुपर पोजिशन बोली कहा जाए तुम्हें इलेक्ट्रिक फील्ड विषय में पढ़ी थो क्लास 12 फिजिक्स रे ओके इलेक्ट्रिक फील्ड रो प्रिंसिपल ऑफ सुपर पोजिशन विषय में पढ़ी थो ओके प्रिंसिपल ऑफ सुपर पोजिशन इलेक्ट्रिक फील्ड रो अछि एंड कूलम्स फोर्स रो मध्ये अछि ओके तो एठी हमें ग्रेविटेशनल फील्ड को नेकी प्रिंसिपल ऑफ सुपर पोजिशन देखले आ एटा इंपोर्टेंट नाही ओके नोट रे अछि मन रखि थो द अबव स्टेटमेंट इज कॉल्ड द प्रिंसिपल ऑफ सुपर पोजिशन एही स्टेटमेंट कहा जाए प्रिंसिपल ऑफ सुपर पोजिशन ओके तो नेक्स्ट वीडियो पढ़ा ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी एंड ग्रेविटेशनल पोटेंशियल विषय जानवा ओके दुटा सेपरेट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी जहाँ ग्रेविटेशनल पोटेंशियल डिफरेंट ओके दुजण भितर
कौन डिफरेंस टा रही ची ओके जो डामे नेक्स्ट वीडियो रे पढ़ियो हाँ सो वीडियो देख के जो दे वीडियो किसी नल में पढ़ला देन डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब एंड जो दे किसी भी डाउट हो चे देन कमेंट सेक्शन में लिखवा को भूल बन थैंक यू